भैया यहाँ लेजर शो जो होता है फाउंटेन, वो कहाँ पे होता है भाई? वो उधर वाली फर्स्ट वाली गेट पे। नहीं, फर्स्ट गेट पे मतलब कहाँ से हम लोग जाएंगे? मतलब रास्ता कहाँ से? हाँ, नहीं रास्ता यही है। नहीं रास्ता तो मतलब यहाँ से हम लोग जाएंगे तो लेजर वाले का पूछेंगे कहाँ जाना है? वो म्यूजिक में होता है। यहाँ से हम लोग कहाँ जाएंगे? मेन ऐसे ही चले जाइएगा, थोड़ी दूर पे रोड से जाइएगा, गेट है, सीधे चले जाइएगा, ऐसे ही पार्क आएगा, बस उसी में होते हैं सारे। चलो कोई नहीं, थैंक यू। भैया यहाँ पे दो पार्क हैं कि मतलब कि एक ही है? कहाँ? मतलब लेजर शो वगैरह कहाँ पे होता है? शो वगैरह? हाँ यार कह रहे कि वो लेजर शो होता है, वो शाम को होता है। लेजर शो शाम को तो मतलब कहाँ से जाएंगे? हाँ, म्यूजिकल फाउंटेन। तो यहाँ से कितनी दूर होगा लगभग? आप यहाँ से निकलोगे हाँ तो जाओगे, फिर ऐसे जो सड़क घूमेगी बनेगी हमारे गाँव में यही है। बैंक है भाई, ये सेवलॉन। चलो डिटेल का है, बस डिटेल का। लेजर शो होता है क्या? मतलब क्या 2-3 पार्क होते हैं क्या? दादा वाले में होते पे इस तरफ होता है, लेजर शो वाली का नहीं। कौन सा पार्क है? इस तरफ होता है। नहीं तो ये कौन सा पार्क है? ये तो जय जवान जय किसान। कौन सा? कारगिल पार्क। कारगिल पार्क है। और वाली में पास जाना तो वो पीछे होता है। हाँ मतलब पीछे किस साइड? शाम को होता है, लेकिन वो शाम भी नहीं होता। शाम को, शाम ही तो हो रहा है। और 7 बजे से ही मतलब 7 बजे रात में लाइट होती है, वो दिखती है। अच्छा, इसमें क्या दिखेगी लाइट? हाँ इसीलिए भाई वो मोती झील मतलब यही पार्क है कि मतलब 2 पार्क हैं यहाँ पे? नहीं, पार्क तो यही है। नहीं तो मतलब कहते लेजर फाउंटेन होता है, सो वहाँ पे मतलब कहाँ से जाएंगे हम लोग? लेजर फाउंटेन तो उधर होता है, पीछे होता है। 7 बजे का शो होता है शायद। 7 नाइट में होगा? हाँ, नाइट में। तो नाइट में तो यार अभी तो काफ़ी टाइम है यार इसके लिए। और कोई पार्क है? और कोई मतलब यहाँ 2-3-4 पार्क है ना, बोलते कि यहाँ बाल ग्राउंड जहाँ लेजर शो होता है वो यही है। अच्छा, लेजर शो की मतलब इधर इस साइड जाना होगा? हाँ, इस साइड। थैंक यू। अबे यार